सामान। ये शॉर्ट बता रहा है करंट सेंसिंग रजिस्टर, लेकिन और कहीं शॉर्ट होगा तभी तो। करंट सेंसिंग रजिस्टर है, कौन सा रजिस्टर है? ये गर्म हो रहा है इधर से। इसके ऊपर P124 ये वाला पोर्शन गर्म हो रहा है। आउच। ऐसा गर्म तो नहीं देखा कभी, देखते हैं इसकी क्या तकलीफ है भाई। ऐसा दिल का कोई छोटा बोल। मेरे को तो लगता है वो इसके बाजू वाला शॉट है। ये P1124 जो है ये ओवर हीट हो रहा है, लेकिन मुझे ये कैपेसिटर पर खराब लग रहा है। ये खराब होते हुए हमने कभी नहीं जल्दी देखा है। इसके साथ में ये दो छोटे छोटे कैपेसिटर, एक बड़ा एक छोटा, हमारा मानना है कि ये खराब है। हंड्रेड शॉटिंग शॉटिंग अब पावर डाल के देख लीजिए। ऑन हो गया। ठीक है, DDR3 रैम चाहिए, DDR3L। ठीक है, ऑन हो गया, प्रॉपर ऑन हो रहा है। इसी से रिलेटेड इशू रहा होगा। अब चाहो तो यहाँ ना कोई एक कैपेसिटर दूसरा लगा सकते हो, लगा ही देते हैं हम लोग भी।
है।